जनरली जब मानसून इंडिया में आता है तो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस पश्चिमी विक्षोभ वापस जा चुका होता है। वेस्टर्न डिस्टेंस मेडिटेरियन सी में जनरेट होने वाले एक टेम्परेट साइक्लोन है जो कि विंटर सीजन में इंडिया में आता है और समर सीजन स्टार्ट होने से पहले वापस चला जाता है। लेकिन इस बार ग्लोबल वार्मिंग का बहाना लेकर वेस्टर्न डिस्टर्बेंस इंडिया में टिका हुआ है और मानसून में ऐड हो चुका है। नॉर्थ इंडिया में ये जो भारी बारिश हो रही है ये वेस्टर्न डिस्टर्बेंस प्लस मानसून की वजह से हो रही है।